अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मोहम्मद मुबीन गुजर व्लॉग। आपको हम दिखाते हैं यहाँ पर हम दरिया सतलुज का सैलाबी पानी आया हुआ है, जहाँ पर हमारे पास कश्ती ना होने की वजह से बहुत सारी मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ रहा था। आज फिर हमने खुद देसी जुगाड़ लगाया और जुगाड़ के ज़रिए हमने एक रेड़ा तैयार किया है। उसके नीचे हमने ड्रम बांधे हैं। ड्रम बांधने के बाद हम इसको ले चलते हैं। इधर वो सामने आप देख रहे हैं वो बहनी है, उधर जाएंगे हम। उधर जाकर थोड़ा सा काम है, वो करने के बाद हम वापस आएंगे। और इसी पर ये हमने अपना बेड़ा तैयार किया है। इससे हमें बहुत सारे फ़ायदे हासिल हो रहे हैं। हमने कहीं जाना होता है तो हमें जाने में दिक्कत नहीं होती, हम बहुत आसानी से इस पर चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी है, और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में।